Morning students, myself Rashmi Singh, I am your GK teacher of class 4th. So children, today's our topic is the Green World from chapter number 6 and our book name is Together with Journal Awareness. Children, today we will read pages 12 to 13. So you are all welcome in today's class. Children, what do you mean by the green world? Plants, trees, they make a green world, which is very beneficial for us. So in this chapter, children, we will learn more about some special type of trees and plants and about their interesting facts. So first of all, I'll show your course book. So children, this is your course book Together with Journal Awareness for class 4th. And today's our chapter is chapter number 6, The Green World. In this chapter, we will learn about some special plants and trees. Plants are just as alive as we are. They are living things like us. Let's learn some amazing and interesting facts about them. The first is a bee orchid. This is the pick of bee orchid. Flowers look and smell just like female bees. Its smell is like a female bee's. Second is the dead horse arum. This is the pick of dead horse arum. It smells like rotten meat. It smells like a rotten meat. The Mediterranean squirting cucumber. Shoots from the hip, it means shoots from its backside. As the fruit grows, it fills up with a shiny juice. जैसे ही इसके जो फल होते हैं, बड़े होते हैं, उनमें shiny juice जो है भर जाता है. The fruits go on growing until its buds throwing the सीड्स. और जो फल होता है तब तक बढ़ता है जब तक कि वो फटकर उसमें से बीज ना निकल जाए और हवा में फैल जाते हैं और इस तरह नए पौधे उग जाते हैं. नेक्स्ट इज स्ट्रॉबेरी. स्ट्रॉबेरी प्लांट्स डू नॉट नीड सीड्स. इट डू नॉट नीड सीड्स. इसे बीजों की ज़रूरत नहीं होती है टू ग्रो इंटू न्यू प्लांट्स. नए पौधे बनने के लिए दे स्प्रेड आउट शूट्स नोन एज रनर्स. ये क्या होते हैं, इसके जो कुछ हिस्से होते हैं वो आपस में फैल जाते हैं, जैसे जड़ें आपस में फैलती हैं, जिन्हें रनर्स कहते हैं. ऑन टचिंग द ग्राउंड, जब इसकी जड़ें क्या करती हैं, ग्राउंड को टच करती हैं, दीज रनर्स गिव राइज टू रूट्स. और इसी से फिर क्या होता है, नई जड़ें उगती हैं, लीव्स स्टेम्स एंड फॉर्मिंग अ न्यू प्लांट, और एक नए पौधे को जन्म मिलता है. नेक्स्ट, सॉफ्ट मोजेस आर द ओल्डेस्ट प्लांट. इट इज़ द ओल्डेस्ट प्लांट. दे अपियर्ड ऑन अर्थ अबाउट 350 million ईयर्स एगो. इट इज़ द ओल्डेस्ट प्लांट और इट अपियर्ड ऑन द अर्थ अबाउट 350 million ईयर्स एगो. दिस इज द पिक ऑफ दिस टाइप ऑफ प्लांट. नेक्स्ट स्ट्रंगलर फिक. दिस इज द पिक ऑफ द स्ट्रंगलर फिक. Is named so because it strangles other trees to death. ये दूसरे जो पेड़ होते हैं उनको दबा देता है जिससे वो डेड हो जाते हैं. Next children, Chinese bell. This type of flower. Flower's velvet leaf is cultivated for its fiber. Its leaf is वेलवेट जो मखमल जैसा होता है उसकी जैसी पत्तियाँ होती हैं. फॉर इट्स फाइबर्स नोन एज चाइना जूट. और इससे जो रेशे निकलते हैं उसे हम चाइना जूट के नाम से जानते हैं. इट इज़ यूज फॉर मेकिंग रग्स. इससे कंबल बनाने के लिए ये काम में लिया जाता है. नेक्स्ट रेफ्लेशिया. दिस इज द पिक ऑफ रेफ्लेशिया. फ्लावर इज द लार्जेस्ट हैवीएस्ट फ्लावर. इट इज़ अ वेरी लार्जेस्ट हैवीएस्ट मीन्स बहुत भारी फूल होता है. अ फ्लावर कैन वेट अप 7 किलोग्राम.
Flowers are mostly very light in weight, but this type of flower is very heavy, up to 7 kilograms. ये 7 kilogram वजन का फूल होता है. This is the pick of giant bamboo. ये bamboo का जो पेड़ होता है उसकी पिक है. Of Myanmar is one of the fastest growing plant. We have already taught in next video. This is the fastest growing plant. ये बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा होता है. It grows about 46 centimeter in a day. एक दिन में ये 46 centimeter बढ़ जाता है. It means half a meter a day. मतलब आधा मीटर एक दिन में. Yes, this is the pick of to make half a kilogram of honey. आधा किलो शहद बनाने के लिए बीज कलेक्ट नेक्टर फ्रॉम मोर देन 2 million फ्लावर. बी को कितना नेक्टर कलेक्ट करना होता है? 2 million फ्लावर से इतना नेक्टर इकट्ठा करना होता है ताकि वो आधा किलो हनी बन जाए. नेक्स्ट, दिस इज द फ्लावर ऑफ सैफ्रोन. सैफ्रोन मीन्स केसर. अ सैफ्रोन इज नथिंग बट ट्राइड स्टिग्मा ऑफ फ्लावर्स. ये सूखे हुए पत्ते होते हैं सैफ्रोन के. अबाउट कितने होते हैं? 1 lakh फ्लावर्स आर यूज टू प्रोड्यूस 1 kilogram ऑफ सैफ्रोन. अगर हमें 1 kilogram सैफ्रोन चाहिए तो उसके लिए हमें कितने सूखे हुए पत्ते चाहिए? 1 lakh फ्लावर्स चाहिए इसके लिए. नेक्स्ट, दिस इज द पिक ऑफ ट्रैवलर्स ट्री. द लीव्स ऑफ ट्रैवलर्स ट्री फाउंड इन मेडास्कर आर अरेंज इन अ फैन लाइक शेप. ये मेडास्कर एक जगह है जहाँ पर ट्रैवलर्स ट्री पाया जाता है. उसकी जो लीव्स होती हैं वो इस तरीके से होती हैं जैसे कोई फैन बना हुआ हो, पंखा. उस शेप में ये सारी लीव्स होती हैं. दिस इज़ अ वेरी स्पेशल टाइप ऑफ प्लांट. सो चिल्ड्रन, टुडेज अवर क्लास इज स्टॉप्ड हियर. आई होप यू विल बी अंडरस्टैंड दिस चैप्टर इन वेरी वेल मैनर. So we will meet in next video with next chapter. Thank you so much. Have a nice day.